आज बनाते हैं बहुत ही टेस्टी मकुनी चोखा, जो बिहार और यूपी का फेमस डिश है। तो बहुत ही ये टेस्टी बनता है। इसको आज हमने आग पर बनाया है। आग पर की बाटी बहुत ही टेस्टी और सोंधी-सोंधी बनती है। तो इसको चाहें तो आप भी बना सकते हैं। बहुत ही आसान तरीके से बाटी और चोखा बन जाता है। तो आज हमने मकुनी और चोखा बनाया है। तो इसे तोड़ के दिखाते हैं कि कितना सॉफ्ट हमारा मकुनी बना है और बहुत ही चटपटा है। तो आइए चलते हैं इसको बनाने। इसे बनाने के लिए 1 कप हमने चना ले लिया है भुना हुआ और इसका छिलका उतार लिया है। अब इसको मिक्सर जार में डाल के हम पीस लेंगे। और चने का सत्तू बहुत ही टेस्टी बनता है। घर पे अगर आप पीस के बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी ये मकुनी तैयार होती है। तो सत्तू को पीस लिया है। अब इसको एक छन्नी पर रख के हम छान लेंगे। आप चाहे तो मार्केट का भी सत्तू ले सकते हैं, लेकिन घर का सत्तू ज़्यादा टेस्टी रहता है। तो चने का हमने पीस के सत्तू तैयार किया है। अब इसको छन्नी से छान लिया है। अब इसमें हमने 2-3 प्याज को एकदम बारीक-बारीक काट लिया था, उसको डाल दिया है। अब चॉपर में हम 4-5 हरी मिर्च और थोड़ा-सा अदरक ले लिया है। अब इसको अच्छे से चॉप कर लेंगे। आप चाहें तो छोटे-छोटे टुकड़ों में भी काट के इसको डाल सकते हैं। तो इसको अच्छे से चॉप कर लेना है। तो अदरक और मिर्च को अच्छे से चॉप कर लिया है। अब इसको हम सत्तू में डाल देंगे। और थोड़ा-सा लहसुन हमने एकदम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के रखा है, 1 चम्मच के करीब इसमें डाल दिया है। 1 छोटी चम्मच अजवाइन डाल दिया है, आधा चम्मच मंगरेल डाल दिया है। टेस्ट के अनुसार इसमें नमक डाल दिया है 1 छोटी चम्मच। 1 चम्मच नींबू का रस डाल दिया है। थोड़ा-सा हरा धनिया डाल दिया है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। 4 चम्मच के करीब इसमें हमने सरसों का तेल डाल दिया है। सरसों के तेल से बहुत ही टेस्ट बढ़ जाता है। आधा हमने लाल मिर्च डाल दिया है, भरा हुआ लाल मिर्च ज़रूर से डालें, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो मकुनी की स्टफिंग तैयार हो गई है, इसको थोड़ा चख के देख लें। तो इसको हमने चख लिया है, बहुत ही चटपटी स्टफिंग तैयार हो गई है मकुनी की। तो चलते हैं आटा गूँथ लेते हैं। तो 2 कप गेहूँ का आटा ले लिया है और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए थोड़ा सख्त ही आटा गूँथेंगे। जिस तरह पूड़ी पराठा के लिए आटा गूँथते हैं, तो आटे को गूँथ के हमने तैयार कर लिया है। अब इसको हम रख देंगे 10 मिनट सेट होने के लिए। आटे को थोड़ा कड़ा ही हमने गूँथा है। अब इसको हम ढक देते हैं जिससे कि आटा अच्छे से सेट हो जाए। तो 10 मिनट के बाद फिर से आटे को खोल के देख लेते हैं, तो आटा अच्छे से सेट हो गया है। इसको थोड़ा-सा फिर से मसल के गूँथ लेंगे। आटा बहुत ही अच्छा तैयार हुआ है। आटा अच्छा रहेगा तो मकुनी आपकी बहुत ही सॉफ्ट बनेगी। तो अब चलते हैं मकुनी बनाने। तो इसके लिए थोड़ी-सी लोई ले लेते हैं। जितना बड़ा मकुनी बनाना है, छोटा-बड़ा आप अपने अनुसार बना सकते हैं। तो इसको इस तरह बनाते हुए कटोरी का शेप दे देंगे और इसमें 1 से 1.5 चम्मच स्टफिंग को भर देंगे। बहुत ही चटपटी हमारी स्टफिंग तैयार हो गई है। अब इसको इसमें दबा के भर देंगे। तो इसमें स्टफिंग को रखते हुए अच्छे से इसको बंद कर लेंगे। जो एक्स्ट्रा आटा है उसको निकाल देते हैं। एक मकुनी हमारी बनके तैयार हो गई है, उसको हल्का-सा दबा देंगे बनाने के बाद। तो मकुनी बनके तैयार हो गई है। देखिए दोस्तों, इस तरीके से आप बनाएँगे तो बहुत ही टेस्टी मकुनी आपकी तैयार होगी। एक और मकुनी को बना के आपको दिखाते हैं। इसको बनाने का तरीका बहुत ही आसान है। तो इसको भी इस तरह हम कटोरी का शेप दे देंगे। इस तरीके से बहुत ही अच्छे से स्टफिंग इसमें आ जाती है। तो 1 चम्मच स्टफिंग को इसमें हमने डाल दिया है। अब इसको अच्छे से दबा के उसी तरह बना लेना है और जो एक्स्ट्रा आटा होगा उसको हम निकाल देंगे। बहुत ही टेस्टी और मुलायम मकुनी तैयार होती है। तो इस तरीके से एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा दोस्तों। रेसिपी ज़रा भी अच्छी लगेगी तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो एक मकुनी को और बना के हमने तैयार कर लिया है। इसी तरह सारी मकुनी को हम बना के तैयार कर लेंगे। तो किचन में बहुत ज़्यादा गर्मी थी तो थोड़ा बाहर आ गए हैं हम। यहाँ पर एक मकुनी को और बना के आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, इस तरीके से भी आप मकुनी को बना सकते हैं। अब इसमें भी स्टफिंग को हम भर देंगे। इसको कोई भी बना सकता है, पहली बार में ही एकदम परफेक्ट ये बनता है। तो हमने एक और मकुनी को बना दिया है। इसी तरह सारी मकुनी को बना के तैयार कर लेंगे। इसको बनाने का तरीका बहुत ही आसान है। तो एक बार इसको ज़रूर से ट्राई करिएगा दोस्तों। रेसिपी पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो सारी मकुनी हमारी बनके तैयार हो गई है। अब इसको हम चलते हैं बनाने। तो इधर हस्बैंड जी ने आग जला के एकदम तैयार कर दिया था। तो आग एकदम अच्छे से तैयार हो गया है। तो इसमें सारी बाटी को हम डाल देते हैं। तो सारी बाटी को इसमें डाल दिया है और तुरंत ही इसको पलट लेना है, नहीं तो बाटी जल जाती है। तो सारी बाटी को रखने के बाद तुरंत ही इसको पलट लेना है। देखिए दोस्तों, तो सारी बाटी को हम पलट लेते हैं और इसको जल्दी-जल्दी पलटना है, नहीं तो ये जल जाती है। तो बहुत ही टेस्टी बाटी हमारी तैयार हो जाती है। तो सारी बाटी उधर
तैयार हो रही है, तब तक इधर हमने 4 टमाटर को भी आग में ही भून लिया था। तो इसमें हल्का सा पानी लगा के अब इसका हम चोखा तैयार करेंगे। तो आग पर के भुने हुए टमाटर का चोखा बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसके छिलके को उतार लेते हैं हल्का सा पानी लगाते हुए। तो सारे टमाटर के छिलके को हमने उतार लिया है, बहुत ही आसानी से छिलका भी इसका निकल जाता है और चोखा भी बहुत टेस्टी बनता है। इधर आलू को भी हमने छील के तैयार कर लिया है, आलू को भी आग पे ही भून लिया था। अब इसको हम मैश कर लेते हैं। भुने हुए आलू और टमाटर का बहुत ही टेस्टी चोखा तैयार होगा। तो सारे आलू को अच्छे से मैश कर लिया। अब इसी में टमाटर को भी डाल देंगे और इसको भी हम मैश कर लेंगे। चम्मच से ही इसको भी अच्छे से मैश कर लेते हैं। थोड़ा गीला गीला चोखा बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसमें हम इसको आलू और टमाटर से बना रहे हैं, इसमें चाहे तो आप बैगन भी डाल सकते हैं। आलू टमाटर का चोखा ज़्यादा ही टेस्टी बनता है। तो इसमें कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे, ग्रेट किया हुआ 1 चम्मच अदरक डाल देंगे और इसमें थोड़ा सा लहसुन हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काटा था उसको डाल दिया है। एक प्याज को बारीक बारीक काटा था उसको भी डाल दिया है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा चोखे में। कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है। टेस्ट के अनुसार इसमें हमने नमक डाल दिया है। अब इसमें हम तेल डाल देंगे। तो 3 से 4 चम्मच इसमें सरसों का तेल डाल दिया है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। चोखे में थोड़ा ज़्यादा ही तेल डालें तो ज़्यादा टेस्टी बनता है चोखा। तो इसमें थोड़ा ज़्यादा ही तेल हमने डाला है। बहुत ही चटपटा सा चोखा हमारा तैयार हो गया है। अब मखनी भी हमारी तैयार होके बाहर से अंदर आ गई है। तो इसको झाड़ने के लिए एक सूती कपड़ा हमने ले लिया है। इस तरह इसको झाड़ लेंगे। आप चाहें तो इकट्ठा भी इसको झाड़ सकते हैं। एक बार में एक मखनी को झाड़ लिया है। अभी आपको एक साथ में कई मखनी को झाड़ के दिखाते हैं। बहुत ही आसानी से ढेर सारी मखनी आप साफ कर सकते हैं। तो इसको बिछा लेते हैं और इसमें 4-5 मखनी को रख देंगे। तो मखनी को हमने रख दिया है और इसको उठा के इस तरह झाड़ देंगे। तो इससे मखनी एकदम साफ हो जाती है और एक साथ में कई मखनी साफ हो जाएगी। तो झटपट से इसको आप झाड़ के तैयार कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, सारी मखनी एकदम अच्छे से साफ हो गई है। तब इसको एक बाउल में हम रख देते हैं। अब इसी तरह सारी मखनी को हम झाड़ के रख देंगे, जिससे इस पे जो राखी लगी रहेगी वो निकल जाएगी और बहुत ही अच्छे से साफ हो जाती है। तो सारी मखनी को ऐसे ही झाड़ के हम तैयार कर लेते हैं। तो सारी मखनी को झाड़ के हमने साफ कर लिया है। अब इसमें हम घी डाल देते हैं। तो इसमें 1 से 2 चम्मच ही घी डालेंगे, उतने में ही सारी मखनी में घी लग जाएगा। तो देखिए दोस्तों, इसको ऊपर एक प्लेट रख लेते हैं और इसको इस तरह करेंगे तो सारी मखनी में घी लग जाएगा। तो सारी मखनी में घी अच्छे से लग गया है। देखिए दोस्तों, तो सिर्फ 2 चम्मच घी पूरे मखनी में लग गया है। अब मखनी को सर्व करके दिखाते हैं। तो इसको चोखे के संग सर्व कर लेते हैं। बहुत ही टेस्टी और मुलायम हमारी मखनी तैयार हो गई है। बहुत ही चटपटी बनी है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। इसे तोड़ के दिखाते हैं कितनी सॉफ्ट हमारी मखनी बनी है। रेसिपी पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें।